हेलो दोस्तों, मैं हूं दीप और आज मैं i12 एयरपॉड का अनबॉक्सिंग करने वाला हूं। तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखना और हमारे चैनल दीप टिकी को सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों, इस एयरपॉड को अनबॉक्सिंग करने से पहले जान लेते हैं इसके कुछ खास फीचर के बारे में। दोस्तों, ये जो एयरपॉड है ये एप्पल का कॉपी तो दोस्तों, इस एयरपॉड का खास बात यह है कि यह दिखने में एप्पल के एयरपॉड जैसा ही दिखता है। इसे कान में लगाने के बाद कोई भी नहीं कहेगा कि ये कॉपी एयरपॉड है। और इस एयरपॉड की सबसे खास बात यह लगी कि यह कम प्राइस में मिल जाता है। करीब फ्लिपकार्ट में 550 रुपये के आसपास मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, इस एयरपॉड को अब अनबॉक्सिंग करते हैं। और इस एयरपॉड को मैं गिव अवे भी कर रहा हूँ। इस एयरपॉड को जीतने के लिए आपको वीडियो पूरा लास्ट तक देखना होगा और हमारा जो चैनल है उसे सब्सक्राइब करना होगा और वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और गिव अवे में इंटर हो जाइए। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम एयरपॉड को अनबॉक्स करते हैं। तो अनबॉक्स करने के बाद ऊपर में ही हमें एयरपॉड देखने को मिल गया और देखते हैं नीचे में और क्या क्या सामान है। तो ये देखो दोस्तों, नीचे में इसका चार्जर है और कुछ पेपर है और ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता। अब चलिए दोस्तों, इस एयरपॉड को ऑन करके देखते हैं। तो दोस्तों, इस एयरपॉड में अभी चार्ज नहीं है, तो सबसे पहले हम इसे चार्ज कर लेते हैं। दोस्तों, यह जो एयरफोन है इसका क्वालिटी मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो अगर आप इसे लेना चाहते हो तो आप अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट से ले सकते हो। तो दोस्तों, मैंने इस एयरपॉड को चार्ज कर लिया और ये जो एयरपॉड को चार्ज करने का जो केस है, तो इस केस को आप 40 मिनट में फुल चार्ज कर सकते हो। इसे एक बार चार्ज करने के बाद आप इसे पूरा दिन यूज़ कर सकते हो। और इसका जो चार्जिंग केबल है वो भी इसके बॉक्स के अंदर मिलता है। तो दोस्तों, इस एयरपॉड्स को मैं आप में से किसी एक सब्सक्राइबर को देना चाहता हूं। तो इस एयरपॉड्स को जीतने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, वरना आप इसे नहीं जीत पाएंगे। तो दोस्तों, आपको यह एयरपॉड कैसा लगा ये बात नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।